पकड़ ली। ये पकड़। हाँ तो ये खाएगा, इसको ज्यादा शौक से खाएगा। चलो ऐसे अब नहीं बस, अब उसको वो खाने दो, अपना वो दो। पैरेट वो छोटी वाली उसको दे दो, तोती को। नहीं उसने नहीं लेना, ये नहीं खाएगी, ये नहीं खा खाएगी, लेगी। नहीं खाएगी। ये लो। इसके लिए नई चीज है ये। चॉकलेट खा रहा है, चॉकलेट। चॉकलेट खा रहा है। ये मिट्टू चॉकलेट खा रहे हो? ये बोलता नहीं है ये वाला? नहीं ये कोई भी इसमें से बात नहीं करता। अच्छा, बस सिखाया नहीं हुआ मतलब? है? सिखाया नहीं इनको बोलना?